لا حول ولا قوة إلا العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها النعمة. الحمد لله على نعمة الولاية وكفى بها النعمة. الحمد لله على نعمة الهداية وكفى بها النعمة. ثم الصلاة والسلام وتهية والإكرام على حبيبه ونجيبه، حبيبنا وحبيب قلوبنا، طبيبنا وطبيب نفوسنا، شفيعنا وشفيع ذنوبنا، العبد المؤيد والرسول المسدد، المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بالقاسم محمد، صلى الله عليه وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين، سيما الإمام المنتظر المهدي، روحي وأرواح العالمين له الفداء. يا رب الحسين بحق الحسين، اشفي صدر الحسين بظهور الحجة. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام، اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام. صلوات. سب سے پہلے خداوند تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں نعمت اسلام پر، نعمت ولایت محمد و آل محمد پر، نعمت نظام ہدایت پر، اور اس کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ اس نے عمر میں اتنی گنجائش عطا فرمائی. 1440 ہجری قمری کے محرم الحرام کے عشرہ اول میں ایک بار پھر ہمیں یہ توفیق نصیب ہوئی کہ دوبارہ حضرت سید الشہداء، ان کے پاک اور اطہر خون، ان کے اعلیٰ مقصد اور ان کے باوفا اصحاب کے ساتھ تجدید بیعت کر سکیں. ان مجالس حسینی کا اہم مقصد، در حقیقت اہم کامیابی ان مجالس کی یہ ہے کہ ہماری روح، ہماری فکر، ہماری عقل اور ہماری نیت میں ہم سید الشہداء کے ساتھ وصل ہو جائیں، ہمیں قربت حاصل ہو جائے، ایسی قربت کہ اس قربت کے ذریعے جو سید الشہداء کے ساتھ ہے اور ان کے باوفا اصحاب اور ان کے اعلیٰ مقصد کے ساتھ، اس قربت کے ساتھ باقی ماندہ زندگی کو ہم قربتاً الی اللہ گزار سکیں. اسی کو ہم نے اپنا موضوع سخن بنایا کہ اصل چیز جو عمل سے بھی زیادہ اہمیت رکھتی ہے وہ نیت ہے، بلکہ بسا اوقات ہمارے عمل میں کوتاہی رہ جاتی ہے، کمی رہ جاتی ہے، جس طرح سے ہونا چاہیے تھا. بعض اوقات ہم سرے سے عمل کر ہی نہیں پاتے، لیکن نیت ہماری ہوتی ہے اس عمل کو انجام دینے کی. ہم چاہتے ہیں مثال کے طور پہ تمام مستحب روزے رکھیں، نیت ہوتی ہے، رکھ نہیں سکتے، ایک بھی نہیں رکھ سکتے، لیکن خدا نیتوں پہ ثواب دیتا ہے. نیت کے ذریعے
इंसान खुदा का दिल जीत लेता है, यानी खुदा का मोरद नज़र हो जाता है, खुदा का अजीज हो जाता है, इस हद तक के खुदावंद ताला इसके अमल से पहले ही इसको अता कर देता है वो चीज़ें जो ये अपनी नियत में रखता है। इस हद तक नियत की अहमियत है, और खुसूसन इन अय्याम में, और खुसूसन वो हस्तियाँ कि जिन्हें हमने एक अच्छी नियत, एक मज़बूत नियत और एक खालिस नियत के साथ अमल करते हुए देखा है। हमारे सामने मिसालें मौजूद हैं, कुरान करीम को अगर हम खोल के देखें, जगह जगह पे अंबिया की सही और खालिस नियत का तज़करा हुआ है। वो चीज़ जो एक मर्द मोमिन को, एक मर्द मुजाहिद को, उन लोगों के मुकाबले में कि जो ईमान नहीं रखते या जिनका ईमान कमज़ोर है, असल मेयार नियत है। दो अफराद खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं हूबहू, खूब नमाज तो वही नमाज है, वही क़याम है, वही रुकू है, वही सुजूद है। ऐसा नहीं है कि मिसाल के तौर पे जो बहुत ज़्यादा कबूल वाली नमाज पढ़ते हैं वो तीन सजदे करता है, ऐसा तो नहीं है, दो सजदे ही करने हैं। फ़र्क क्या है इन दोनों में, किस चीज़ का फ़र्क है? असल फ़र्क नियतों का है। मैं और मिसाल को आसान कर देता हूँ, मैं 1,000 रुपया खुदा की राह में देता हूँ, हज़रत अमीर अलैहिस्सलाम 1 रुपया देते हैं, किसका काम अफजल है? बात समझ में आई है नहीं? पैसे को नहीं देखा जाता, मकदार को नहीं देखा जाता, देने वाला हाथ कौन सा है? हाथ जिस्मानी हाथ, जिस्मानी हाथ देखा जाता है, नहीं, उस हाथ के पीछे नियत क्या है? तभी तो इकबाल ने फरमाया था, हाथ है बंदा बंदे का हाथ है अल्लाह का, बंदा है मोमिन का हाथ, हाथ मोमिन का है लेकिन अल्लाह का हाथ है। ये कौन से अल्लाह के हाथ, हाथ खुदा का हाथ कहाँ से आ गया? मौलाना आप कहीं मुशरिक तो नहीं हो गए, इंडिया से सफ़र करके तो नहीं आए? हाँ लगता है आपने भी मूर्तियाँ देख ली हैं, 8-8, 10-10 हाथों वाली। ये क्या कह रहे हैं, खुदा का हाथ कहाँ से आ गया? कहीं ये ना हो आप कल कहें खुदा की आँख भी होती है। जी हाँ खुदा की आँख भी होती है। अच्छा ये ना कह बैठिएगा कि कान भी होते हैं सुनने के लिए। जी कान भी होते हैं। ये ना कहिएगा कि चेहरा भी है खुदा का। बिल्कुल कुछ खुदा का चेहरा भी है। क्या आपने सुना नहीं, वजहुल्लाह ऐनुल्लाह लिसानुल्लाह उज़ुनुल्लाह यदुल्लाह। हाँ माशाल्लाह होशियार है मोमिनीन, इशारे समझते, हर चीज़ डिक्टेशन थोड़ी करानी पड़ती है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। कौन सी आँख है जो ऐनुल्लाह बन गई है? अभी ये एक जिस्म की आँख नहीं है, खुदा देख रहा है इस आँख से, खुदाई आँख है। इस आँख के पीछे नियत है, ये आँख पाबंद है किसको देखना है किसको नहीं देखना, कैसे देखना है। ये दिल पाबंद है किससे मोहब्बत करनी है किससे नफरत करनी है। बिल्कुल हुब और बोग्ज दोनों खुदा के लिए होने चाहिए, दोनों। ऐसे ही थोड़ी है कि एक ताल तलवार उठती है और आप कहते हैं जो उठने वाली तलवार है ना, ये तलवार का उठना ये सिर्फ अहमियत नहीं रखता, ज़रबतो आली सिर्फ अहमियत नहीं रखता, और भी चीज़ें बताना चाहते हैं इस ज़रबत के साथ, और भी चीज़ें। तलवार का निकलना, तलवार का जमियान में जाना, तलवार का बांधना, किस नियत से खड़े होना, ज़रा का पहनना, कदम बढ़ाना, जंग करना, अदू को जेर कर देना, दरवाजे को उखाड़ के फेंक देना, सारा काम किस चीज़ का, नियत का है। तभी तो एक दिन जनाब सलमान खड़े हुए मुस्कुरा रहे हैं, खूब अली क्या काम ऐसा कर रहे हैं, सलमान मुस्कुरा रहे हैं। हज़रत अमीर अलैहिस्सलाम 3 दिन की पुरानी जौ की रोटी को घुटने पे रख के तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, सलमान मुस्कुरा रहे हैं। या सलमान माज हकता, क्यों मुस्कुरा रहे हो? हाँ किस चीज़ ने तुम्हें मुस्कुराने पे मजबूर किया? कहा मैं हैरान हूँ उन हाथों पर
एक दिन तेरे खैबर को उठा के ऐसा फेंका, हाँ, जिसको हिलाने के लिए 8-10 आदमी चाहिए होते थे, खोलने बंद करने के लिए। और आज उसी शख्स से रोटी नहीं टूटने वजह, अब हजरत अमीर मुस्कुरा रहे, सही कहा सलमान, कहा ये रोटी तो अली अपने बाजू से भी तोड़ लेगा, वो दरवाज़ा उखाड़ने के लिए यदुल्लाह चाहिए था, यदुल्लाह इस्तेमाल किया। ये यदुल्लाह हर जगह आ सकता है, हर शख्स के पास आ सकता है, लेकिन कैसे आएगा, पहले नियत अपनी खालिस करे। अच्छा, वो जो नियत खालिस नहीं करते, सारा रोग इसी चीज़ का है, जो नियत खुदा के लिए करके आया है वो रसूल खुदा को राज़ी करने आया है, जो गैरुल्लाह के लिए आया है वो जब देखता है थोड़ी सी शिकस्त होने लग गई तो कहता है अलफरार अलफरार, इसलिए कि वो गैर की नियत से आया हुआ है। जुमला भी अगर कहेगा तो कहेगा कि मैं हारी हुई जंग में शिरकत नहीं करता, जैसे बाज़ इलेक्शन में कहते हैं, नहीं नहीं हमें पता चल रहा है इस दफ़ा हमने हारना है, बस इस इलेक्शन में शिरकत मत करो। अगर लिल्लाह कोई आके इलेक्शन में शिरकत करता है उसके लिए हार जीत कोई माना नहीं रखती, खुदा के लिए आया है, अगर लोगों ने उस पर एतमाद किया तो आगे चलेगा, काम भी करेगा, अगर नहीं किया तो लोगों की तरह अपना काम जारी रखेगा, क्या फ़र्क पड़ता है। देखिए खुदा के लिए नियत इंसान को कितना पुरसकून बना देती है, कितना पुरवकार बना देती है, घर में कितना सुकून पैदा हो जाता है, फिर ये मुकाबला नहीं हो रहा होता। मिसाल के तौर पे बेटा अच्छा काम कर ले तो इसके ऊपर झगड़ा शुरू हो जाता है, मेरा बेटा है, देखा मेरे बेटे ने कैसा मुकाबला जीता, देखा मेरा बेटा क्या नंबर लेके आया है। खुदा न खास्ता यही बेटा अगर फेल हो जाए, फौरन जो है वो घर का वालिद कहता हाँ तुम्हारा बेटा संभाल लो, फेल हो गया, सारे एफ लेके आया इम्तहान में, हाँ वो भी सुर्ख रंग का लिखा हुआ है, हाँ ये कैसे हो गया, आपस में झगड़ा क्यों हो रहा है, मेरी गाड़ी तेरी गाड़ी, मेरा हिस्सा मेरा अकाउंट, मेरा घर मेरे बच्चे, ये भी घर है फिर बाहर आ जाएं, मेरी मजलिस उसकी मजलिस, मेरी इंतज़ामिया उसकी इंतज़ामिया, मेरी पार्टी उसकी पार्टी, मेरा चैनल उसका चैनल, क्यों है इख्तलाफ, इसलिए कि खुदा के लिए काम नहीं कर रहे। खुदा के लिए अगर काम करें तो क्या फ़र्क पड़ता है, कौन हाकिम है। इमाम जमात झगड़ा कर रहा है, नमाज मैं पढ़ाऊंगा, वो कहता है मैं नमाज पढ़ाऊंगा, दोनों गौर से देखो नमाज किसकी पढ़ी जा रही है, सजदा किसे किया जा रहा है, हाँ ये सजदा करने वाले को देखने लग गए, जिसको सजदा हो रहा है उसको देखो, मजलिस मैं पढ़ूंगा, कहता नहीं मजलिस मैं पढ़ूंगा। अब मिसाल के तौर पे अगर मैं लिल्लाह आके पढ़ रहा हूँ, एक एक मिनट मेरा इबादत है, लेकिन अगर मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ सारा जो है वो खुदा कहते ठीक है आप जाके अजर उन्हीं से लेना। बाज कहते जी हमारा अजर तो वही है जो पैकेट मिलेगा हमें आखिर में, और फिर दावा ये भी करते जी तजारत खून हुसैन, तो और क्या होती है तजारत खून हुसैन, अगर मैं बोली लगाना शुरू कर दूँ, और नहीं मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता, वापस आ जाए उधर ना ही जाए तो बेहतर है, खाते बड़े ख़राब हैं। लिल्लाह कर रहा हूँ, लिल हुसैन कर रहा हूँ बस, अगर अपने नफ्स के लिए भी किया तो सब खसारा है, कि मुझे मज़ा आया आज मजलिस में, आपको मज़ा आया आज मजलिस में, उनको मज़ा आया आज मजलिस में, इंतज़ामिया राज़ी है इस मजलिस से, हुकूमत राज़ी है इस मजलिस से, हरगिज़ नहीं होगी, कोई इंतज़ामिया राज़ी हो ही नहीं सकती, इसलिए कि आपने बात करनी है हक व बातिल की, कौन राजी हो सकता। इन्नमा खरज तो ले इस, मैं खारिज हो रहा हूँ, मैं क्याम कर रहा हूँ ताकि अपनी जद की उम्मत की इस्लाह करूँ, कौन इससे राजी हो सकता है, ये सिर्फ उस शख्स को बाती है बात जो तब्दीली का ख्वाहिशमंद हो, और तब्दीली का ख्वाहिशमंद कौन होता है, जो जुल्म देख रहा होता है, जिसके ऊपर जुल्म हो रहा होता है, जो गुर्बत का शिकार है। तभी तो आप देखें जो है वो सबसे पहले असहाब-ए-सुफा कौन थे, असहाब-ए-सुफा चार अहम शख्सियात थी, सबसे पहले सलमान मिकदाद अबू ज़र अम्मार, ये चार हैं, ये चार हैं जो असहाब-ए-सुफा थे, चारों गरीब चारों नदार, इंतज़ार कर रहे थे, अलबत्त चारों की निगाह एक दरवाजे पर होती थी, कब अली के घर का दरवाज़ा खोलेगा, क्या ठिकाना ढूंढा है इन्होंने, अल्लाह
हाँ इसलिए नहीं, वो बाज बैठे हुए इंतज़ार कर रहे थे दरवाज़ा खुलेगा हमें कुछ खाने को मिलेगा। इनकी खुराक दीदार अली है। किसी ने आके पैगंबर अकरम को कहा, या रसूल अल्लाह सुना है मदीने में एक ताजर आया है, चीन गया था, बड़ी तजारत करके आया, बड़ा कमा रहा है, लोगों को मुफ्त खाने खिलाता है, शादियां करवाता है, बड़े नेक काम कर रहा है। रसूल खुदा ने कहा कि सुनते रहे, कहा अच्छा है, खुदा कबूल करे उससे। कहा लेकिन मैं तुम्हें एक और ताजर के बारे में बताऊं, आज सुबह जब वो उठा था तो बिल्कुल खाली हाथ था, बेबस था, कुछ भी उसके पास नहीं था, उसे समझ नहीं थी मैं क्या करूं। उसने एक ऐसी तिजारत की है कि उस तिजारत का सवाब अगर बैन ज़मीन व आसमान भी तकसीम किया जाए, तमाम बशरियत जन्नती और बेइज्जती हो जाएंगे। वाह जल्लल खालिक या रसूल अल्लाह, ये तिजारत किस खुश नसीब ने की है। कहा वही जो अभी मस्जिद में दाखिल हो रहा है। लोगों ने रसूल खुदा को छोड़ा, दौड़े उसकी तरफ, मरहबा बखिल या मोमिन, किस कदर खुश नसीब है तू। मोमिन भी बेचारा परेशान हो गया, कहा मैं कंगाल तो था ये, अब मुझे बेवकूफ़ क्यों बना रहे, क्या कौन सी तिजारत, मैं गरीब हूँ, नादार हूँ, परेशान हूँ, ये नहीं पता कि घर क्या लेके जाऊँगा दोपहर को। कहा नहीं तुमने क्या किया है सुबह उठने, कुछ नहीं। कहा सुबह उठा, नमाज पढ़ी, उसके बाद सोचने लगा। कहा मेरी ज़िंदगी तो ऐसी है ही, क्यों ना अपने दिन का आगाज़ अली के चेहरे की ज़ियारत से करूँ। गरीब हूँ ही, नादार तो हूँ ही, होना जो हो जाएगा, लेकिन क्यों ना दिन का आगाज़ अली के चेहरे की ज़ियारत से। बस मैं इंतज़ार करता रहा, जैसे ही मौला बाहर तशरीफ़ लाए, मैंने कहा सलाम अलैकुम, मौला ने फरमाया वालेकुम सलाम, कैफा असबहता, कैसे सुबह की है। कहो सब्र के साथ, शुक्र के साथ, बस ये थोड़ी सी गुफ्तगू ही, मैंने मुसाफ़िहा किया और मस्जिद में आ गया, और तो कुछ नहीं किया। पीछे से रसूल खुदा ने आवाज़ दी, मुबारक हो ऐ मोमिन, मुबारक हो जो तिजारत तुम करके आए हो, मोमिनो सीखो इससे इस तिजारत को। ये तिजारत क्या की, चेहरा अली की सिर्फ ज़ियारत करके आए, नीयत देख रहे हैं आप, कुछ भी नहीं किया, कितना सवाब ज़मीन व आसमान में अगर तकसीम किया जाए, कुल बशरियत जन्नत में चली जाएगी। चीन वाली तिजारत अजीम है या ये वाली तिजारत अजीम है। अल्लाहु अकबर, वजहुल्लाह की ज़ियारत करके आया है वो। खुदा सारा यही तो बताना चाहता था कि किन को देखो, किन के साथ होने पे फख्र करो। मोमिनों फख्र करना है, अपने हुसैनी और अलवी होने पे फख्र किया करो, अपने मोहम्मदी होने पर फख्र किया करो। वो टका के जवाब दिया करो, कहो मैं मोहम्मदी हूँ, मैं आलवी हूँ, मैं हुसैनी हूँ, मैं हसनी हूँ, असल में महदवी हूँ। हाँ फख्र से कहो, डट के कहो। अल्हम्दुलिल्लाह इस लिहाज से मोमिनीन कमज़ोर नहीं है। खुब क्यों, एक गिराइश है, एक कशिश है इन हस्तियों में। वजह क्या है, इनकी नीयतें हैं। ये नीयतें में जो कुछ भी करते हैं खालिस खुदा के लिए करते हैं। अल्लाहु अकबर। अच्छा खुदा भी इवज में इनको कम नहीं देता, बाज़ औक़ात अपनी सारी रज़ाएँ इनको दे देता है। सारी रज़ाएँ दी या नहीं दी, हाँ एक नींद से सारी रज़ाएँ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, एक नींद और सारी रज़ाएँ। सुभान अल्लाह, दोनों फरिश्तों में बहस हो रही थी, ज़ाहिरन मीकाईल और जिब्राइल में बहस हो रही थी, दोनों में अखोबा थी, एक दूसरे पे जान कुर्बान करने वाली बात छेड़ गई। हाँ भाई जिब्राइल तुम मीकाईल पे जान कुर्बान करोगे, क्या नहीं जाओ, जान के अलावा हर चीज़ कुर्बान करोगे, जान नहीं। मीकाईल तुमको, मैं भी ऐसे ही, जान का मजाक नहीं है, पैसे ले लें जान ना लें, हाँ पैसे ले लें जान ना लें, जान आखिरी चीज़ है जो इंसान बड़ी मुश्किल से देता है। अच्छा वो जो फरिश्ते वो तशरीफ़ जब लाते VVVVIP हैं, VVVVIP स्पेशल फरिश्ते हैं, एक ही दीदार होगा हजरत, खुश नसीब है जिन्हें दो नसीब हो जाते हैं, वरना एक ही है, एक ही दीदार। ऐसी मुलाकात होगी हजरत इसराइल के साथ, ऐसी मुलाकात होगी, फिर
पता नहीं अब हम उन्हें नहीं छोड़ना चाहेंगे या वो हमें नहीं छोड़ेंगे, अब ये तो उस वक्त जाके पता चलेगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वालों का, बस इतनी सी, इतनी ही बराबरी और बहादुरी थी। कहा हो मैं तुम्हें एक मंजर दिखाऊं, दो और भाई हैं जमीन पर, एक भाई कह रहे हैं मुझे हिजरत करनी है, तुम्हारी जिम्मेदारी ये है कि तुम मेरी अमानतें मक्का वालों में तकसीम कर देना इसलिए कि तुम अमीन हो, और आज की रात तुम्हारी जिम्मेदारी ये है कि तुमने सोना है मेरे बिस्तर पर। हाँ, एक सिर्फ सवाल पूछा। हम होते तो सवालों की जो है वो, या रसूल अल्लाह मैं दोबारा आपका चेहरा देख सकूंगा या नहीं, सबसे पहले हमें फिक्र ये होती, और इसमें मकसद जो है वो ये नहीं कि रसूल खुदा को खतरा हो, अपनी इंश्योरेंस करवानी थी। हाँ जी कह दें या रसूल अल्लाह दोबारा मुलाकात होगी ताकि मुझे दिलासा हो जाए, अच्छा मैं बच तो जाऊँगा। हाँ, लेकिन हजरत अमीर ने एक सवाल किया, या रसूल अल्लाह आया मेरे सोने से आपकी जान महफूज रहेगी? इसको कहते हैं मोहब्बत। और अभी अभी तो कुछ नहीं हुआ, सो गए चादर ओढ़ के, रात जैसी ही ढली, फजर का वक्त हुआ, दरवाजे से दीवारों से कूद के अंदर आए, तलवारें और नेजे ताने हुए, क्या मंजर है, चादर खींची, देखा रुक जाओ ये तो अबू तालिब का बेटा है, अच्छा बताओ मोहम्मद कहाँ है? सुभान अल्लाह, जुर्रत पर अली की सलाम हो। उठ के बैठ के कहते हैं क्या मेरे हवाले करके गए थे, मेरे सपोर्ट किया था जो मुझसे पूछ रहे हो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नीयत देखे, और इस नीयत सोने की नीयत पर खुदा ने क्या फरमाया कि आज जो है वो मैंने इसकी जान खरीद ली और अपनी सारी रजाएं दे दी। हाँ सारी रजाएं, बिल्कुल सही कह रहे, बिल्कुल सही फरमाया। सही मुस्लिम की हदीस आपको सुना दूं, नाराज तो नहीं होंगे। हजरत उम्मुल मोमिनीन ने हमारा मसला आसान कर दिया। हदीस में, सही हदीस में, सही मुस्लिम में उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि रात को अगर सुई गुम हो जाती तो हम नूर रसूल खुदा में उसको तलाश करते थे। ये हदीस लिखी हुई है, जाके भी देख लें। अभी मैं क्योंकि आमदगी नहीं थी, देख के नहीं आया सफ़ा वगैरह, वो भी आपको बता दूंगा, पड़ी हुई है इसलिए कि हम इंतज़ार करते थे रसूल खुदा तशरीफ़ लाएं, एक नूर था जिस नूर में हम सुई ढूंढते थे, सुभान अल्लाह, उसी नूर को तो सारी रात देख के दुश्मन बाहर खड़ा रहा, अभी तक मोहम्मद घर में है। अभी तक मोहम्मद नूर घर में सो रहे हैं, जब तक चादर नहीं उठाई यकीन नहीं हुआ, ये नूर तो वही नूर है, शख्स कैसे तब्दील हो गया, सारी चीज किस चीज में है। अब सुने नुक्ता, रसूल खुदा फरमाते हैं मुझे अली से बेपनाह मोहब्बत है। किसी ने पूछा या रसूल अल्लाह क्यों? कहा दो सिफात की वजह से, दो सिफात। अच्छा ये दो सिफात कोई बड़ी मुश्किल सिफात है? नहीं, बड़ी आसान, सदाकत और अमानतदारी। सदाकत और अमानतदारी, आपने काम शुरू करना है, कोई मुश्किल काम नहीं, तान लें जान चली जाए झूठ नहीं बोलूंगा। वैसे भी एक मुसलमान झूठ नहीं बोल सकता, अच्छे चाहे के मोमिन, मोमिन तो तस्वीर है अहले बैत अलैहिस्सलाम के अमल की, उनके अमल की, मैंने कहा ना उनकी, उनके अमल की तस्वीर है, अक्कासी करता है। जिन चीज़ों से उनको इश्क है इसको भी इश्क है, मुमकिन नहीं है कि इसको इश्क ना हो, इस पर नागवार गुजरे, मुमकिन नहीं है, सवाल पैदा नहीं होता।
बस नीयत में जिस चीज़ की वजह से हमारे अंदर मोहब्बत ज़्यादा पैदा होगी वो नीयत है, हत्ता मवद्दत ज़्यादा पैदा होगी वो नीयत है। क्यों? अब गौर से सुनिएगा, इंसान को खुदा ने दिया एक रूह, इस रूह की दो अहम जिम्मेदारियां हैं। मैं आपको वो नुस्खा दे के जा रहा हूँ, मैं चला जाऊँगा, आप कहीं और चले जाएंगे, पूरा साल ये जो मैं अर्ज कर रहा हूँ अगर इसके ऊपर आप सोचते रहे, ये आपसे नेक काम भी करवाएगी, बुरे कामों से आपको रोकेगी भी। जगह जगह जहाँ आपका इम्तहान आएगा, अगर इम्तहान कठिन और दुश्वार होगा, कोई फौत हो गया, कोई ज़ख्मी हो गया, आप फौरन एनर्जी लेंगे याद हुसैन से और सब्र कर लेंगे। अभी भी ऐसे ही है, अभी भी ऐसे ही है, आधे पे आप अभी भी अमल कर रहे हैं। अपने इन अय्याम में अगर किसी की बरसी आ जाए तो क्या करते हैं आप? कहते हैं मजलिस हुसैन करवाओ। खबरदार, हमारे सारे मरहूम कुर्बान हो जाए हुसैन पर, जाने कुर्बान हो। हाँ, अब बल्कि फ़ख्र से कहते हैं हम मजलिस हुसैन करवा रहे हैं अपने मरहूम के इसारे सवाब के लिए। जिक्र उनका जिक्र होगा, हमारे मरहूम का जिक्र थोड़ी होता है, ये कितना अहम नुकता है। आधे पे हम अभी भी काम कर रहे हैं। वो नुस्खा क्या है? एक है अक्ल और दूसरा है कल्ब। अक्ल के ज़रिए हम सोचते हैं, कल्ब के ज़रिए हम एहसास करते हैं। मोहब्बत, नफ़रत, खौफ, दुश्मनी, ये सब कुछ कल्ब से करते हैं। तफक्कुर, सोचना, ताक़ुल, अक्ल इस्तेमाल करना, तदब्बुर, उस चीज़ की गहराई में जाना, ये सब जो है वो क्या है? ज़हन और अक्ल का काम है। अक्ल से मारिफत और कल्ब से मवद्दत, ये जब दोनों जमा होते हैं तो नीयत खल्क होती है। तवज्जो है, जब मारिफत अक्ल से और कल्ब से मवद्दत आती है, दोनों का इम्तिजाज होता है, दोनों मिलते हैं, नीयत खल्क होती है। नीयत में फिक्र भी है, नीयत में मोहब्बत भी है, दोनों चीज़ें शामिल हैं। जैसे आपने देखा नहीं, आप अगर जो है वो मजबूत नीयत के साथ मिसाल के तौर पर इरादा करते हैं किसी चीज़ का, आपको कितना सवाब मिलता है। चलें आज मैं आपको एक ज़ायर की जो ज़ियारत करने जा रहा है उसकी नीयत के बारे में भी बता दूँ। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। खुदा से पहले मैं दुआ कर लूँ, आप एक आमीन कह दें। खुदाया तुझे वास्ता है 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम का, कुल अम्बिया ओ आइम, कुल अम्बिया ओ ओसिया ओ रौलिया का, तमाम शुहदा का। ए करीम रब रहीम परवरदिगार, जितने भी हाजरीन हैं, जितने भी मोमिनी जहाँ कहीं भी हैं, आशिक हैं ज़ियारत अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैन के, खुदा है इसी साल उनकी ज़ियारत मंजूर फरमाए। दुआ हो गई, अब ये आपकी नीयत में आ जाना चाहिए, डट जाए इस नीयत के ऊपर, अभी से नीयत कर लें। सवाब क्या है? कामिल ज़ियारात में इबन कौलवे मुस्तनद तरीन किताब ज़ियारतों से मुतालिक कामिल ज़ियारात है। अक्सर जो आपने मफातिहुल जनान में दुआएं और ज़ियारतें इसी किताब से हैं, बड़ी मुस्तनद किताब है। इसमें इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब शख्स नियत करता है कि मैं ज़ियारत मासूम को जा रहा हूँ, उसी वक्त खुदावंद ताला फौरन, अभी इसने बैठ के नियत की है, ना पासपोर्ट है इसका, ना इसके पास पैसे हैं जाने के लिए, ना कहीं नाम लिखवाया है, कुछ भी नहीं, सिर्फ बैठ के इरादा किया है, नीयत की है, खुदाया मैं भी ज़ियारत अब अब्दुल्लाह अल-हुसैन पे जाऊँ, मैं भी पाबोसी हज़रत अबुल फ़ज़ल अल-अब्बास पे जाऊँ, मैं भी बैनुल हरमैन सफ़ा व मरवा की तरह दौड़ूँ वहाँ पे। हाँ, ये नीयत करता है, अभी नीयत की है, खुदावंद ताला उसी वक्त 4000 फरिश्ते खल्क फरमाता है, 4000 फरिश्ते खल्क फरमाता है ख़ास इस बंदे के लिए, तैयार उसके दरवाजे पे खड़े हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कब ये जाएगा। जैसे ये सफ़र का आगाज़ करता है, ये इसके हमरा होते हैं, इसकी हिफाजत करते हैं, बहुत सारी बलाओं और बहुत सारी मुसीबतों से इसको बचा के रखते हैं, पहरा देते हैं, बहुत सारे आसेब से इसको बचाते हैं, क्योंकि नियत कर चुका है ज़ियारत की। जैसे ही ये पहुँचता है ज़ियारत गाह पर, जहाँ भी गया है, मशहद था, कुम था,
دمشق چلا گیا, مدینہ منورہ, جنت البقیع انشاءاللہ آباد ہوگی, وہاں کی نیت کی تھی. جیسے ہی یہ یا کربلا معلہ میں پہنچتا ہے زیارت پہ, جیسے ہی زیارت کر کے باہر آتا ہے فوراً یہ فرشتے آ کے اس سے مصافحہ کرتے ہیں, ہاتھ ملاتے ہیں, کہتے مبروک مبروک, مبارک ہو اے زاہر, خدا نے تمہاری زیارت قبول فرما لی, تیرے جتنے گناہ تو نے کیے تھے, ما تقدم من ذنبک و ما تاخر, جو تو کر چکا ہے اور جو آگے گناہ تھے سب معاف, سب معاف, سب معاف. استعنف العمل, جا پھر سے اپنا عمل شروع کر, نیا ابھی ابھی تو پیدا ہوا ہے. صرف ایک زیارت کی. اچھا, زیارت کرنے کے بعد اور اس کو پیغام دینے کے بعد فرشتے کہتے ہیں خدا یا ڈیوٹی ختم, آ جائیں واپس. خدا کہتے ہیں نہیں, اب اس کے ساتھ رہو جب تک یہ اپنے گھر نہیں پہنچ جاتا. اس دوران اس کا خیال رکھنا, ظاہر حسین ہے, اب واپس آتا ہے, زندگی گزار رہا ہے, زندگی ہر روز مرہ کے کاموں میں یہ اس کی مدد کرتے ہیں. خدا تعالیٰ فرماتا ہے اسی کے دروازے پہ کھڑے رہو صبح سے شام تک, تسبیح و تحلیل و تکبیر کرتے رہو اور اس کا ثواب اس کے نام اعمال میں بھیجتے ہیں. 4000 فرشتے ڈیوٹی پہ ہیں زائر کربلا کے, صبح شام ایک ہی کام کر رہے ہیں, اس کے لیے تسبیح کر رہے ہیں, تکبیر و تحلیل, لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں, سبحان اللہ پڑھتے ہیں, اللہ اکبر پڑھتے ہیں. خوب, وقت نزاع آ جاتا ہے جیسے ہی یہ اس دنیا سے, روایت ابھی چل رہی ہے, امام فرماتے ہیں وقت نزاع آتا ہے, جیسے ہی دنیا سے جاتا ہے اس کی تکفین, تدفین, تغسیل, غسل دینے میں شرکت کرتے ہیں, حتیٰ نماز جنازہ میں یہ 4000 فرشتے شریک ہیں. سب کچھ جب ختم ہو جاتا ہے, دفن ہو جاتا ہے, فرشتے کہتے ہیں خدایا اب تو یہ مومن اس دنیا سے چلا گیا, آگے چلا گیا, اگلی منزل کو چلا گیا, خدایا واپس آ جائیں. خدا کی طرف سے حکمت ہے نہیں, یہیں کھڑے رہو تا قیامت, تا قیامت, صبح و شام تسبیح ہو, تحلیل ہو, تکبیر کرتے رہو اور اس کی مغفرت کی دعا کرتے رہو اور نامہ اعمال میں درج کرتے رہو, صلوات پڑھے محمد. مجھے اور آپ کو تو پتہ ہی نہیں زیارت ہے کیا, لیکن نیت کتنی اہم ہے. جس نے نیت کی تھی 4000 فرشتے خلق ہو گئے, بولو ایک سال کے بعد جائے وہ خلق ہو چکے ہیں, وہ خلق ہو چکے ہیں. اور بہت ساری توفیقات ہمیں, میں نہیں کہہ رہا ہوں, آیت اللہ بہجت نے فرمایا تھا گھروں میں بے برکتی کی ایک اہم وجہ یہ ہے کہ فرشتے رحمت کے ہمارے گھروں سے چلے جاتے ہیں, اور اس کی کچھ وجوہات ہیں, ان میں سے ایک وجہ آواز کا اونچا کرنا ہے, گالی گلوچ ہے, جھگڑا ہے. حتیٰ وہ ماڈرن سائنس والے تو کہتے ہیں کہ پودے بھی ان گھر میں جہاں پہ آپس میں جھگڑا ہو مرجھانا شروع ہو جاتے ہیں. سوچیں کہ ایک جو ہے وہ پودا اگر مرجھائے گا تو انسانوں پر کیا حالت ہوگی, فرشتوں کی کیا حالت ہوگی. فرشتے جھگڑا پسند نہیں کرتے, گالی گلوچ بالکل پسند نہیں کرتے, چلے جاتے ہیں اس گھر کو چھوڑ کے. ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں نا, کتا گھر میں مت رکھو رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے, یہ تو سنا ہے آپ نے. اب خدا را یہ نہ کہیے گا یہ بھی نہیں سنی. اچھا یہ سچی روایت ہے, جعلی نہیں ہے, بعد میں نہیں بنی, پیاز کے بھاؤ پہ نہیں بنی ہوئی. ہاں اشارہ کیا ہے بس, سمجھا کریں نا. صلوات پڑھیں محمد والے. ہم نے کیا سنا تھا, گھر میں کتا مت رکھو رحمت کے فرشتے نہیں آتے. علماء اخلاق کہتے ہیں جہاں کہیں بھی حدیث میں کتے کا ذکر ہے اس سے مراد جانور نہیں ہے بلکہ برا اخلاق ہے, کیونکہ جو ہے وہ بیت کا لفظ آیا ہے کہ بیت, اس بیت میں کہ جس میں مثلا مراد بیت سے قلب ہے, قلب ہے. ایک اور حدیث میں اس کی وضاحت بھی ہے کہ مراد جو ہے وہ بیت سے قلب ہے, جس دل میں برا اخلاق ہو, گالی ہو, جھگڑا ہو, نفرت ہو, حسد ہو, حرص ہو, اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. بالکل ایسا ہی. اب جب رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے تو توفیقات کہاں سے آئیں گی, خود ہی بے برکتی. اصل یہ خود ان کا نہ ہونا بے برکتی کا باعث ہے, اور آستینیں چڑھا کے جنات اس گھر میں داخل ہو جاتے ہیں جہاں فرشتے نہ ہوں, دیواروں پہ چھلانگیں مار رہے ہوتے ہیں,
कभी आपके मासूम बच्चों के ऊपर तो बहुत ज़्यादा हमला करते हैं, आपको पता है जिन्नात, क्योंकि जहाँ अक्ल का फुकदान हो वहाँ पे जिन्नात और शयातीन असर करते हैं। जिन्नात के यहाँ अक्ल नहीं है, इसीलिए कोई नबी जिन नहीं बना, कोई भी नबी जिन्नात में से नहीं है। वजह क्या है? इसलिए कि जिन्नात में अक्ल नहीं होती बल्कि वहम के ऊपर ज़िंदगी गुजारते हैं। अभी मैं उस जो है वो बहस में नहीं पढ़ना चाहता, वहम क्या है और उसके जो है वो, सिर्फ मैं इतना बताना चाहता हूँ लोगों के ऊपर भी जिन हावी हो सकते हैं, जैसे अमेरिका के सदर पे हावी है। अब मुझे ये नहीं पता कि जिन उस पर हावी है या वो जिन के ऊपर हावी है। जिन उससे जान जो बात से जिन जान छुड़ाना चाहता है, कहते हैं तो मुझसे बड़ी मुसीबत है। वाकई ये तो बास जगहों पे जिन्नात नहीं जाते, जैसे सऊदी अरब नहीं जाते यकीन है, क्यों वहां पे तो जिन्नात फरावान है। ऐसे ऐसे सोने जिन वहां पे फिर रहे होते हैं, अल्लाह माफी, ऐसी ऐसी खतरनाक। और फिर अखलाक जो गए हैं हज पे गए हैं उम्र पे, अल्लाह माफी, तो यानी अखलाक आप उनका देखें खाने को पड़ते हैं। हाजी है, हाजी कितना फर्क है। आप चले जाएं जियारत करबला पे, 2 करोड़ मुसलमान, मैंने तो अभी छेड़ा ही नहीं मौजू को, 2 करोड़ मुसलमान एक दिन करबला में जमा होते हैं, इनकी खुराक कहां से आती है? नज्म देखें, एक दूसरे का ख्याल रखते हैं एक दूसरे, और वो जो खिदमत कर रहे हैं उनको देखें, पैर सिर्फ दबा नहीं रहा, जुराबे उतार के आंखों पे लगाता है। क्यों कर रहे हो ये काम? हमारे एक भाई गए, कान मत करो भाई छोड़ दो, कान पहले दबाना शुरू किया, दबाते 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 नीचे आ गया, जूते उतारे, कहा बस जूते उतारने तक, कहा नहीं जुराबें फटी हुई हैं मैं ये तब्दील कर देता हूँ, जुराबों को उतारा। और मैंने जब मना किया, कहा इस तरह मुंह करके, मैंने खुद देखा अपनी आंखों के ऊपर मर रहा, मैं कहा भाई मत करो मेरे गंदे पैर, मेरी जुराब मैं आंखों पे नहीं मलता हूँ, मत करो, जितना मर्जी मैं इसरार कर लूँ, ज़ाहिर, अखलाक देख रहे हैं आप, हाय हाय हाय, जहाँ पे बिला ये अली के मोहब्बत हो जुराबे उतार उतार के जियारत की आंखों पे लगाते हैं। और अभी ये आम जाहिर है, पहचानता भी नहीं है उसे, अपने घर ले जाते हैं, अपने दस्तरखान पे बिठाते हैं, बेटे को कहते हैं दबाओ इसे, हाँ बीवी को कहते हैं खाना खिलाओ इसे, जाहिर है, और चेहरा छुपाया हुआ है, बाज ने अपना चेहरा छुपाया हुआ है। पूछ लिया एक कैमरे वाले ने, ये अहले बैत टीवी पे मैंने देखा, पूछ लिया कि तुमने मोमिन चेहरा क्यों छुपाया हुआ है, कहा कि शर्मिंदा हूँ, मुझसे यही हो सकता है, शर्मिंदा हूँ हुसैन के लिए शर्मिंदा हूँ। अच्छा क्या कर रहा था आपके ख्याल में? जुराबों का स्टॉल लगाया हुआ था, बेच नहीं रहा, कहता है सारा साल कमाई करता हूँ 1 अरबईन के दिन के लिए, जाहिर आएंगे मैं इन्हें पहनाऊंगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ये पता नहीं इस रास्ते में क्या देख रहे होते हैं, हाँ क्या देख रहे होते हो, कहते होंगे सारा साल कमाता हूँ 1 अरबईन पे जाहिर हुसैन की खिदमत के लिए। अच्छा सबका यही हाल है, किसी ने जुराबे रखी हुई हैं, कोई सिर्फ पानी पिला रहा है, खाली पानी, कोई खजूरें खिला रहा है कि एक खजूर खा लो, एक खजूर, एक नवाला खा लो, अस तुम अंदर आओ सिर्फ कदम रखो और वापस चले जाओ। नई रजाइयां लेके आते हैं तबर्रुकन के, जाहिर से पहले इस्तेमाल करे। मैं सुन के हैरान रह गया, कहा ये 2 रजाइयां मेरी बेटी की जहेज के लिए है, खरीद के लाया हूं ताकि जाहिर इसको मुतबर्रक करे फिर जहेज में रखूंगा। ये कैसे लोग हैं, कैसी नीयतें हैं, और पुरसकून है, पुरसकून। हाँ उसकी परेशानी है सिर्फ, मौला मुझसे अगर राजी ना हुए तो मैं क्या करूंगा, सारी परेशानी है, इसके अलावा कुछ नहीं है, एहसान कर रहे हैं। एक जवान हमारा बता रहा था, कहा मैंने
دیر سے پہنچا اپنے خیمے میں، دیکھا کہ جی کوئی نہ جگہ ہے سونے کی، نہ ہی جو سردیوں کے ایام تھے، نہ ہی جو ہے وہ کوئی لحاف ہے کہ میں لے لوں، میں نے اپنا جیکٹ اتارا اور ایک کونے میں سو گیا۔ فجر کے وقت جو ہے مجھ سے ہلنے کی کوشش کی، مجھ سے ہلا نہیں جا رہا، میں پریشان ہو گیا، کیا ہو گیا، نزاع کا وقت تو نہیں ہے کہ میری روح جو ہے وہ ختم ہو گئی، میرا جسم اب ہل نہیں رہا۔ کا تھوڑی کافی تگ و دو کی تو جو اپنے آس پاس والے تھے انہوں نے کہا اٹھ گیا، اٹھاؤ اس کو۔ کہا میرے اوپر کوئی 10-11 لحاف تھے، یعنی جو بھی جا رہا تھا وہ اوپر ڈال رہا تھا کہ اس کو سردی لگ رہی ہے، بیچارہ جیکٹ میں ساری رات سویا ہے۔ اللہ اکبر۔ کہا کئی مرتبہ ایسے ہوا، گندے کپڑے ہمارے دھلے ہوئے باہر لٹکے ہوئے، کہا آج تک نہیں معلوم ہوا کس نے کیا ہے، جوتے پڑے ہوئے ہیں، صبح ساروں کے پیر بھی آ جاتا ہے ایک دوسرے کے جوتے کے اوپر، دیکھا ساروں کے جوتے لائن میں صاف ستھرے پالش ہوئے ہوئے، جن کے دھونے والے تھے دھلے ہوئے۔ کون کرنے والا ہے؟ وہ کہے گا جو کرنے والا ہے وہ جس کے لیے کر رہا ہے وہ ہمیشہ بیدار ہوتا ہے، وہ سوتا نہیں ہے، جن کے لیے کر رہا ہے وہ دیکھ رہے ہیں سب، جس نبی کے واسطے کیا ہے، جس نبی کے نواسے کے لیے کیا ہے، سب دیکھ رہے ہیں، وہاں ریکارڈنگ کی ضرورت نہیں ہے، بتانے کی ضرورت نہیں۔ دیکھیں یہ نیت میں اخلاص جب آتا ہے تو یہ کرتا ہے، نیت خالص ہو جائے پھر ہار جیت معیار نہیں ہے، میں جیت جاؤں یا ہار جاؤں نہیں معیار نہیں ہے، صرف ایک معیار رہ جاتا ہے، حسین مجھ سے راضی ہے یا نہیں۔ بالکل سعید کی طرح، کون سا سعید؟ ابو سمامہ نے کہا کہ ظہر کا وقت ہے عاشور کے دن، کہا یار یبنا رسول اللہ آخری نماز جماعت آپ کے ساتھ پڑھ لیں، اذان دی ابو سمامہ نے ظہر کی، مولا نے دعا دی، خدا آیا ابو سمامہ کو نمازیوں میں سے قرار دے، روز قیامت اس کو ہمارے ہمراہ منابر نور، نور کے ممبروں پر ہمارے ساتھ رکھ، مرحبا بے، شاباش دے رہی تم نے اذان کا وقت بتایا ہے۔ سعید نے آ کے کہا یبنا رسول اللہ خطرہ ہے دشمن جو ہے وہ نماز جماعت میں ہم پر حملہ کرے، ہم چند سپاہی گھیراؤ کر لیتے ہیں، آپ پرسکون ہو کے نماز پڑھیں۔ خود زہیر ابن قین بھی ساتھ میں کھڑے ہوئے، زہیر ابن قین کون ہے؟ میں انشاءاللہ اس کی فائل کھولوں گا کل انشاءاللہ، زہیر اور حور مسلم ابن عقیل علیہ الرحمہ، ان ہستیوں کا تذکرہ کروں گا، بڑی ہی انمول شخصیات ہیں یہ، واللہ قسم حور کا غلام، میں تو توسل جب کرتا ہوں نا حور کے غلام سے کرتا ہوں، حور کا غلام کیا بات ہے، بصیرت ہو ایسی بصیرت، معرفت ہو ایسی معرفت، فکر ہو ایسی فکر، نیت ہو تو ایسی نیت، جو غلام ہے حور میں تھی، کل انشاءاللہ۔ لیکن آج کے لیے ابو سمامہ اذان دی، نماز کے لیے سب کھڑے ہو گئے، آگے سعید کھڑا ہے، زہیر ابن قین کہتا ہے میں ساتھ میں کھڑا تھا، میرے پیچھے بھی چند سپاہی کھڑے تھے امام حفاظت کے لیے، اچانک نماز جب شروع ہو گئی اچانک دشمن نے حملہ کیا، تیر آنے شروع ہوئے، زہیر کہتا ہے میں نے غفلتاً، بعض اوقات انسان خود نہیں چاہتا، جیسے مثال کے طور پہ ابھی اگر دور سے کوئی چیز میری طرف آئے تو میں سر ایک طرف کر دوں گا، یہ فطرت ہے، لیکن آپ امام کے اصحاب کو دیکھیں جن کی فطرت بھی بدلی ہو گئی ہے، جہاں تیر سے بچنا نہیں ہے بلکہ تیر کو سنبھالنا ہے، زہیر کہتے ہیں ایک تیر میرے بازو میں پیوست ہوا اور میں اس تیر کو دیکھ کے پریشان تھا، اچانک میری نگاہ سعید پر پڑی جو بالکل عین امام کے مقابل میں کھڑا تھا، میں نے دیکھا سینے پر 19 تیر کھا چکا تھا اور اپنی تلوار کا سہارا بمشکل لے کے کھڑا ہوا ہے، کبھی امام کی طرف دیکھتا ہے اور کبھی دشمن کی طرف۔ ادھر امام نے فرمایا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، سعید زمین پر گرا امام کے سامنے، امام نے سر مبارک سعید کا اٹھا کے اپنے زانو پر رکھ لی، ہے خوش نصیب وہ، اللہ اکبر کس قدر خوش نصیب ہے، جانتے ہیں کیا کہا؟ ایک جملہ، صرف ایک جملہ، اوفیت یبنا رسول اللہ،
ऐ फर्जंद रसूल, क्या मैंने वफा कर दी? 19 तीर खा के राजी है मेरे से? अजीब मखलूक है ये, कैसी मखलूक है 19 तीर खा रही है? तीर आता है खुद सामने आ जाता है, पीछे नहीं हटता। फितरत को तब्दील कर दिया है, तबीयत को तब्दील कर दिया है। हर कोई बचता है कि मुझे जख्म ना आए। ये जख्म कहते इमाम को ना आए, मुझ पर आए। जो बला नाजिल होनी है मुझ पर नाजिल हो जाए, मेरी औलाद काम आ जाए, इमाम पर आंच ना आए। ये कैसे हो गया? सारा नियतों से हुआ है, सारा नियतों का कमाल है। जान छिड़कते हैं अपनी इमाम के ऊपर, इनका फख्र है इनका इमाम। और अगर कोई चीज़ इनको परेशान करती है, सिर्फ एक चीज़ है, इनका दुख एक चीज़ है, कहीं मेरा मौला मुझसे राजी ना हो, तब मैं क्या करूँगा। सैयदुश्शुहदा, ये जो मोमिनीन देख रहे हैं ना, जमा हुए हैं यहाँ पे, बड़ी बड़ी आरजुएँ लेके आए हैं, उम्मीदें लेके आए हैं, घरों में कई बीमार छोड़ के आए हैं, कई ऐसी परेशानियाँ हैं ला या नहल, जो हल होने वाली नहीं है, सिर्फ आपका हाथ गिरा होशा है। लेकिन इनकी सबसे बड़ी परेशानी सैयद शहदा ये है, ये चाहते हैं कि आप इनको अपनी कुर्बत अता फरमा दें। हाँ, ऐ जुहैर इब्ने खैन की तौबा कबूल करने वाले इमाम, ऐ होर की तौबा कबूल करने वाले इमाम, ऐ बड़े बड़े गुस्ताखों को माफ़ कर देने आने वाले इमाम, ऐ हत्ता वो इमाम के अपने ही कातिल को दुआ दे रहा हो, अल्लाहु अकबर, अपने ही कातिल, वो इमाम के जिसके दिल में किसी के लिए बोग्ज नहीं, किसी के लिए कीना नहीं, मोहब्बत ही मोहब्बत है, मोहब्बत ही मोहब्बत, इश्क से लबरेज है, अल्लाहु अकबर। मैंने अर्ज किया था ना कि मैं और आप इसलिए जमा हुए हैं, इसलिए नहीं कि हम यहाँ आएंगे मजलिस में बैठेंगे तब मौला हमसे मोहब्बत करेंगे, नहीं, बल्कि आपके जहन में ये सवाल है कि मैं आ इसलिए रहा हूँ, क्यों आ रहा हूँ, मेरे मौला मुझसे मोहब्बत करते हैं। देखा नहीं, आपकी मोहब्बत में पहले ही खुदा के आगे फदा हो चुके हैं, हुए हैं नहीं, नहीं फदा हो गए। और खुदा कैसे मोहब्बतों का जवाब देता है? अल्लाहु अकबर। मोहब्बत को समझने वालों, तशरीफ़ ले गए थे रसूल खुदा मेराज पर, पहली मुलाकात है, खुदा ने फरमाया ऐ रसूल अपने लिए एक लकब इंतखाब कर, का रब ए अल्लाह ए इलाह, तू जो भी अता करेगा मुझे पसंद। फरमाया नहीं, तू अपने लिए, आप अपने लिए इंतखाब करें, खातमुन नबीन है, खातमुल मुरसलीन है, आपको ये एजाज़ है, बाकियों के लिए मैंने इंतखाब किया, खलीलुल्लाह कलीमुल्लाह वजीहुल्लाह, सब मैंने इंतखाब किए हैं, रूहुल्लाह, ये सब मैंने इंतखाब किए, आप खुद इंतखाब करें। का अगर मेरे इख्तियार में है, मैं अपने लिए आबद इंतखाब करूँगा, बंदा, खुदा का बंदा, अब्दुल्लाह मेरे लिए सबसे बड़ा एजाज़ है। कहा ठीक, कबूल, लेकिन मैं आपके लिए हबीबुल्लाह पसंद करूँगा। हबीब का मतलब जानते हैं ना, हबीब यानी महबूब, यानी वो जिससे खुद खुदा मोहब्बत कर रहा है। रसूल खुदा ने शुक्रिया अदा किया कि खुदाया तेरा शुक्र है, तूने मुझे हबीब का दर्जा अता फरमाया। कहा ऐ रसूल ऐ हबीब, जानते हैं मैंने ये हबीब आपके लिए क्यों इंतखाब किया है? इसलिए कि आप मेरे बंदों से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। अब आपको समझ आई, आइम्मा ताहिरीन आपसे मोहब्बत करते हैं, तभी तो वजीहुल्ला हैं, तभी तो आइनुल्ला हैं, तभी तो उज़नुल्ला हैं, तभी तो यदुल्ला हैं। ये मकाम मिला है इसलिए क्योंकि बंदों से मोहब्बत करते हैं, खुदा को अपने बंदों से बेपनाह मोहब्बत। 1,24,000 हिदायत के लिए भेजे, कितने सहीफ़े और कितने अम्बिया, कैसे ख़तरनाक जो है वो इम्तहानों से गुजर के अपनी कौम की हिदायत के लिए आए। बाज़ अम्बिया ने कैसे कैसे इल्ज़ामात कबूल किए हैं, हज़रत मरियम पर कितनी उंगलियां उठी हैं, मरियम तेरी तो शादी नहीं हुई, मरियम तेरे माँ बाप तो ऐसे ना थे, कितना दुश्वार है, एक कवारी
اور وہ بھی دیندار مذہبی پرہیزگار قوم سے باہر چلی جائے بہت دور اور واپسی پر ایک بچہ اٹھا کے لے آئے, کیا حالت ہوگی, کیا جواب ہے؟ ساری حجتیں اور دلیلیں اس انسان کے خلاف ہیں, صرف ایک ہی انسان. حالانکہ حضرت مریم نے بھی قرآن میں فرما دیا کہ کاش خدایا میں مر چکی ہوتی اس سے پہلے. لیکن کس چیز نے سہارا دیا حضرت مریم کو؟ نیت نے. حضرت مریم نے یہی سوچا, میں نے تو آج تک خدا کے لیے یا بندگان خدا کے لیے کبھی برا نہیں کیا, میرے ساتھ برا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر. مریم, مریم کو دلاسا ہو گیا, یا مریم سر اٹھا کے جائیں اور لوگوں کو کہہ دیں میں نے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے. ان کے مذہب میں, عیسائی مذہب میں چپ کا روزہ ہے. میں نے چپ کا روزہ, اشارے سے بتایا, میں نے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے. جو سوال پوچھنا ہے اس بچے سے پوچھیں. اور قرآن کہتا ہے کہ گود میں حضرت عیسیٰ بول پڑے اور کہا میری ماں پاک دامن ہے, میں خدا کی طرف سے بھیجا گیا ہوں اور مجھ پر سلام ہو جس دن میں پیدا ہوا, جس دن میں مروں گا اور دوبارہ اٹھایا جاؤں گا. ہاں, حضرت مریم عزت کے ساتھ, وقار کے ساتھ, کوئی خاص نہ کسی نے جھڑکا نہ کسی نے کوئی اور پریشانی, لیکن سلام ہو کر بلا کی مریم کو, آؤ مریم, آؤ مریم, مریم دیکھنی, آؤ کربلا میں دکھائیں. ابھی میں نہیں جا رہا ہوں ان کے مصائب میں, نہیں, ابھی میں صرف اشارہ کرتے ہوئے گزر رہا ہوں. یہ مریم ایک سے ایک بڑی, ایک سے ایک بڑی, بلکہ مریم کا بھی فخر مریم ہے, فخر مریم ہے, جن پہ خود حضرت مریم فخر کرتی ہیں. اللہ اکبر. ایک ابراہیم ہے, ہاں, جنہوں نے جو ہے وہ ذبح عظیم کے لیے تیاری کی, نیت یہی تھی ہاں میں قربان کر دوں گا. خدا من تعالیٰ نے اس کی جگہ ایک دمبا بھیج دیا اور ذبح عظیم تبدیل کر دی شہادت عظیم سید الشہداء سے. یہ ابراہیم ہے اور ایک کربلا کا ابراہیم ہے. یہاں صحیح سالم بیٹے کو لے کے جا رہے ہو ابراہیم, کربلا والے ابراہیم کو بھی ذرا دیکھنا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, یہ کربلا والا ابراہیم, ہاں, یہ دلوں کے ساتھ کیا کرتا ہے ابراہیم. یہ محفلوں میں ایک ہی نیت سے آتے ہیں, اس مومن کا دل میں لے جاؤں, بس یہ مومن میرا ہو جائے. خریدنے آتے ہیں, مولا بولی لگی ہوئی ہے, بازار یوسف سجا ہوا ہے, آپ ہمیں بھی خرید لیں, ہمارا بھی, ہمارے بھی خریدار بن جائیں. واللہ قسم مولا خریدنے کو تیار ہیں, بشرطے کہ آپ نیت کے ساتھ بکنے کے لیے تیار ہو جائیں. اگر بکنا بھی ہے صرف حسین کے ہاتھوں بکنا, اگر مرنا بھی ہے تو صرف جنت کے معاوضے میں مرنا, اس سے کمتر نہیں. اگر فخر بھی کرنا ہے تو آل کربلا پہ فخر کرتے ہوئے مرنا, اس سے کمتر نہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, سبحان اللہ. وقت ہے, چلیں آج پھر ایسے سے توسل کریں جس کی توبہ کربلا میں ہی قبول ہوئی. کل ہی کا تو واقعہ آپ کو بتایا تھا, آج کا واقعہ تو آپ کو پتہ ہے, آسان ہے. 3 محرم الحرام کو 4,000 کے لشکر کے ساتھ عمر سعد ملعون کربلا میں وارد ہوا. اللہ اکبر. یہ بیبیاں جب تعداد دیکھ رہی تھی نا, ان کے دل دہل گئے تھے. 4,000 کا لشکر آ کے دریائے فرات پہ پڑاؤ ڈال رہا ہے. اللہ اکبر. یہ بیبیاں دیکھ رہی ہیں, 4,000 کا لشکر کوفہ سے آیا ہے, وہاں سے تو مددگاروں کو آنا چاہیے تھا, یہ ہمارے خون کے پیاسے کیسے آ گئے؟ اللہ اکبر. سوچیں بیبیوں پر کیا بیت رہی ہوگی اس گھڑی. اللہ اکبر, کیسے سہما سہما سے ماحول ہوگا. میں عاشور کے صبح کیا واقعہ ہے جلدی سے آپ کو بیان کرتا ہوں, بہت جلدی سے آپ سے تھوڑے سے عشق لینے. کیوں عشق کے ساتھ پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ ایک, صرف آپ کی آنکھ نہیں دھلتی, آپ کا قلب بھی دھل جاتا ہے. شیخ جعفر شوشتری صحیفہ جو ہے وہ کتاب لکھی ہے انہوں نے, خصائص الحسینیہ, بہت عظیم ہستی ہیں. کہتے ہیں میں بیٹھ کے سوچ رہا تھا, خیر یہ واقعہ میں ابھی بیان نہیں کروں گا, ٹائم کم, لمبا واقعہ, لیکن کل مجھے انشاءاللہ اگر بھول گیا یاد کرائیے گا, شیخ جعفر شوشتری, مجھے یاد آ جائے گا انشاءاللہ, کل آپ کو بتاؤں گا.
अभी लंबा हो जाएगा, सिर्फ मैं इतना बताना चाहता हूँ, मिसी मारके में एक जो शाहकार और लश्कर यजीद का सरदार पलट आया ना, उसका नाम है होर। होर सुबह आशूर फजर से पहले चौकी लगा के बैठा हुआ है। बेटा बाहर आता है, हो बाबा लगता है सारी रात नहीं सोए। कहा नहीं सो सका। ख़याम हुसैनी से अल अतश की आवाज़ जो आ रही है, बच्चों के बिलकने की आवाज़ आ रही है, रोने की आवाज़ आ रही है, बच्चियाँ रो रही हैं, मस्तूरात इनको चुप कराने की कोशिश कर रही। इस कदर पानी की किल्लत थी, तीन ही दिन पानी बंद है ना, सातवीं से पानी बंद हुआ है, तीन लोग ऐसे हैं जिन्होंने एक कतरा पानी इन तीन दिनों में नहीं पिया, अपने हिस्से का पानी भी बच्चों में तकसीम कर दिया। कौन? सैयद शहदा, अबुल फजल अब्बास, सैयदा ज़ैनब। बड़े प्यासे थे ये तीनों, इस कदर शिद्दत थी प्यास की। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के पास एक अकीक था रसूल खुदा का, जब शिद्दत हरारत और शिद्दत प्यास की बढ़ जाती, अकीक को अपने होंठों के साथ लगा लेते हैं। पता नहीं इस अंगूठी, रसूल खुदा की अंगूठी से किस चीज़ की याद ताज़ा करते होंगे, शायद उस जबान की जिस जबान से हुसैन ने दूध पिया था। हाँ, ये बड़ी जबान को याद रखिएगा, जिस रात हमने अली अकबर का वाकया बयान करना है, उस रात हमें इस जबान को याद रखना है, याद रखिएगा। बड़ी तरसी हुई है करबला आंसुओं के लिए। हुसैन को सिर्फ अपने अज़ादार से एक ही चीज़ चाहिए, अश्क। और ये अश्क लेने के लिए आलम माना से जनाब मुखद्दरा खुद तशरीफ़ लाती है, अपनी झोली में इन अश्कों को जमा करती हैं। पता है कब ये इस्तेमाल होगा? जब खुदा की अदालत बरपा होगी, खुदा कहेगा हाँ ये मोमिन ज़रूर है पर आमाल की बदी की वजह से जहन्नम जा रहा है। दुआए कुमैल में नहीं देखा आपने, वफर्रक्ता बैनी वबैना हिब्बा एक वाउलिया एक, ऐ खुदा तू मेरे और मेरे औलिया के दरमियान जुदाई डाल देगा, मुझे अली और आले अली से जुदा कर देगा। कहेगा तूने आमाल अली के अंजाम नहीं दिए, ऐ खुदा उस घड़ी मेरा क्या होगा? शायद उस घड़ी बीबी आके ये चंद कतरे दिखाएंगी, खुदाया अश्क लेके आई हूँ अश्क हुसैन। हाँ, इस मुआवजे पे इनको बख्श देगा, तू जाने, तेरी बख्शिश जाने, अश्क हुसैन जाने। ये अश्कों को मामूली ना समझिएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। बड़ी तरसी हुई है, बड़ी प्यास है करबला में। हत्ता जो है वो रावी लिखते हैं, इस कदर प्यास शदीद थी आखिरी दिन खुसूसन कि एक खैमा था जहाँ सारे मशकीज़े लटके हुए थे। अच्छा, वो कतरा कतरा जब गिरता था, ज़मीन तर हो गई थी, इतनी तर भी नहीं थी, थोड़ी सी नमनाक थी, ठंडी थी। आज मैं और इससे ज़्यादा मसायब अब मैं और के नहीं पढ़ सकता, टाइम ख़त्म हो। आपने क्योंकि मेरा साथ दे दिया है, मैंने अपना मुआवजा आपसे ले लिया, सिर्फ ये जुमला सुनते जाएं। बनी हाशिम के बच्चों ने अपने कुर्ते उठाकर अपने पेट ज़मीन पर रखे हुए थे, सारी रात बिलक के रोते थे, तभी तो रोज़े आशूर कहा था हुसैन ने, अबुल फज़ल मैदान जाना चाहते हो जाओ, जरा इनकी तश्नगी तो पहले। आज शब को घर गए, पानी पीजिएगा, जरूर पीजिएगा, शेर हो के पीजिएगा। हाँ, सिर्फ ठंडा पानी पीते हैं, हाँ, ठंडा पानी, शरबत जो भी पीते हैं, मौला को याद करना है। कैसे? सलाम पर हुसैन, हाँ, और खुसूसन हुसैन के बच्चों को, हाँ, इन बच्चों को जिन्होंने अपने शिकम उस नमनाक रेती में रखी।
किस कदर दुश्वार है। इंसान खुद सब्र कर सकता है, जब बच्चा बिलक के पानी मांगे क्या जवाब देंगे? वल्लाह कसम, अगर आदा अगर बनी हाशिम में से किसी एक को जख्मी भी ना करते, उनका 3 दिन पानी का बनी हाशिम पर बंद करना ही उनके अजाब जहन्नम के लिए काफी था। खुदा तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का। हमारी आज़ादारियाँ हर जगह पर जहाँ भी हो रही है कबूल मंजूर फरमा। ए करीम रब रहीम परवरदिगार, हम सबको हुब्बुल हुसैन अता फरमा, हमारे दिलों को इश्क हुसैन से माला माल फरमा, गुनाहों को हमारी ज़िंदगी से दूर फरमा। ए करीम रब रहीम परवरदिगार, गुनाह जो हमसे हुए, ख़ताएँ लग्जशें माफ़ फरमा, हम सब की आकबत बखैर फरमा। ए करीम रब रहीम परवरदिगार, हम सब की आकबत बखैर फरमा, आले मोहम्मद की शफाअत से महरूम ना फरमा। ए करीम रब रहीम परवरदिगार, जितने भी मुरादें लेके आए हुए हैं, जो भी मुराद है, औलाद की मुराद है, करीम रब रहीम परवरदिगार बेहक सैयद व शहदा पूरी फरमा। ए रहीम परवरदिगार, जो बीमार हैं, ला इलाज हैं, साबुल इलाज हैं, बेहक सैयद व शहदा तमाम को शफाए आजिल अता फरमा। अल फातिहा।